ठीक है अब मजा आएगा इधर भी। ठीक है, अरे रस्सी पकड़ो यार, तुम ये चक्कर में गिर जाएगा बाहर। रस्सी पकड़ो। चलो हाई साइड, हाई साइड, हाई नहीं हाई साइड। मैडम मैडम पूरा ऊपरली। चीटिंग नाइट, चीटिंग नाइट, चीटिंग नाइट। Get back, get back. मजा आया ना? ओके लिसन ब्रदर, उतरना है ना पानी में? नहीं उतरना है। अरे सुनो पहले ही यार, पहले सुना करो। ये फ्लैट है देखो, रस्सी पकड़ के उतरना है, रस्सी मत छोड़ना। ठीक है, उतरो जाओ। हाँ उतरो यार, मैं हूं ना, जाओ। बाकी बीबी की पहले सुनो भाई, सीधी बात है। जाना है जाने दो, दिल उनको रहने। नहीं कोई बात नहीं। अरे भाई तुम भी जाओ, रहने दो उसको, छोड़ो। ये मम्मा मिया, ये जाओ। वाह कितनी फिक्र है। यो मचाएंगे। क्या बोलता है? ये देखिए, इनको काफी चिंता है इनकी, अभी काफी मजा आ रहा है। तो आप क्या कहना चाहते हैं इस बारे में? बहुत मजा हाँ जाते एक साइड से रस्सी पकड़ो, रस्सी पकड़ो पहले। उतरो जाओ। जैकेट शोल्डर दो, जैकेट शोल्डर। चलो अंदर चलो। बढ़िया, जैकेट शोल्डर। मैडम आप पीछे घूमना। ठीक है, पीछे घूमो। छोड़ो रस्सी, छोड़ो यार।